दोस्तों, मेरा नाम है आचार्य। आज विशाखापट्टनम में एक अच्छा टूरिस्ट प्लेस आप लोगों को दिखाऊंगा जिसका नाम है इसके अंदर क्या क्या है आप पूरा वीडियो देखिए। आपको ये प्लेस बहुत अच्छा है, बहुत लोग आते हैं वो प्लेस को आके आप लोगों को दिखाऊंगा। यहाँ पे और एक वीडियो में सबमरीन उसका ऑपोजिट साइड में है। इसके अंदर एंट्री भी कितना है ये वीडियो में आपको पूरा आप लोगों को दिखाऊंगा। देखिए इसका ऑपोजिट साइड में आपको और एक बार देख लीजिए इसको, सबमरीन भी है यहाँ पे। देखिए इसका ऑपोजिट साइड में सबमरीन है। यहाँ पे भी आदमी लोग बहुत क्राउड आते हैं, ये भी दिखाऊंगा बाद में नेक्स्ट वीडियो में। आज तो हम एयरक्राफ्ट म्यूजियम दिखाऊंगा, ठीक है ना। एयरक्राफ्ट म्यूजियम और ये सबमरीन। चलिए दोस्तों, अभी यहाँ पे टिकट लेंगे, इसका अंदर जाएंगे, कितना टिकट है सब वीडियो में दिखाता हूँ। मशीन है अगर आप DSLR कैमरा यूज करते हैं करना पड़ेगा। और जो टाइमिंग है मंडे टू सैटरडे, और संडे अगर आपको है ओनली 10 to 12 का ओपन रहते हैं। ये टाइम देख के आइए। टिकट कैंसिल आउट में टिकट लग रहा है
स्टार्ट। Yes. और एक बार देख लीजिए म्यूजियम जो है, आपको कैसा लगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस पॉइंट। Okay, done.